बर्फीले तूफान ने साल 1954 का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। अमेरिका के कई इलाकों में लोग बर्फीले तूफान का कहर झेलने पर मजबूर है। हालत यह है कि टेक्सास से लेकर फ्लोरिडा तक अमेरिका के 15 राज्यों में 7 करोड़ लोगों को बचाने के लिए इमरजेंसी की घोषणा तक करनी पड़ गई है। बारिश की तरह बर्फबारी हो रही है। सड़कों पर 6 से 10 इंच तक बर्फ जम गई है। ऐसा बर्फीला तूफान अमेरिका के नागरिकों ने अपनी जिंदगी में शायद पहले कभी नहीं देखा होगा। कुदरत जब कहर बनकर टूटती है तो दुनिया के ताकतवर मुल्क भी उसके सामने बेबस नजर आते हैं। बर्फीला बवंडर जब आता है तो जिंदगी की रफ्तार पर ब्रेक लग जाता है। तस्वीरें अमेरिका के टेक्सास से लेकर फ्लोरिडा की हैं। जहां के 2000 किलोमीटर दायरे तक सिर्फ बर्फ ही बर्फ नजर आती है। ये ऐसा बर्फीला बवंडर है जिसे अमेरिका की इस पीढ़ी ने इससे पहले नहीं देखा। जनवरी में आए इस रिकॉर्ड तोड़ तूफान के चलते बुधवार को अमेरिकी खाड़ी तट पर इतनी ज्यादा बर्फबारी हुई जिसके कारण पिछले 2 दिनों में ह्यूस्टन और न्यू ऑरलियंस में जिंदगी की रफ्तार थम गई। फ्लोरिडा के पैनहैंडल के कुछ हिस्सों में शिकागो जैसी बर्फ जम गई। राष्ट्रीय मौसम सेवा ने बताया कि बुधवार को तूफान के क्षेत्र से गुजरने के दौरान उत्तरी फ्लोरिडा, दक्षिणी जॉर्जिया और दक्षिण पूर्व दक्षिण कैरोलिना के कुछ स्थानों पर 4 इंच से ज्यादा बर्फबारी हुई। In preparation, thinking about the next couple days, you know, this is not a run on grocery stores. It's not a go buy all the bread, milk, and eggs that you can get your hands on event. This is going to be with us for 36, 48 hours. As I said in the last storm, most everything you've got in your house right now is fine. You'll be just fine. It's more about preparing yourself for the water freezing, your pets being outside, things of that nature. अमेरिका के 15 राज्यों में बर्फ का बवंडर आया हुआ है। हालत यह है कि वर्ष 1954 के बर्फीले तूफान का रिकॉर्ड टूट गया है। टेक्सास और फ्लोरिडा से आई इन तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि बर्फ के बवंडर से यहां कैसे हाहाकार मचा हुआ है। टेक्सास से फ्लोरिडा तक अमेरिका के 15 राज्यों के करीब 7 करोड़ लोगों को इस बर्फीले तूफान से बचाने के लिए इमरजेंसी की घोषणा करनी पड़ी है। हालात ऐसे हैं कि बारिश की तरह इन इलाकों में बर्फबारी हो रही है। सड़कों पर 6 इंच से ज्यादा बर्फ की मोटी परत जम चुकी है। अमेरिका में आए बर्फीले सितम का ये ड्रोन वीडियो है। एक तरफ मैक्सिको की खाड़ी है तो दूसरी तरफ अमेरिका का टेक्सास शहर है। पूरा शहर बर्फ से जमा दिखता है, लेकिन ये सिर्फ ट्रेलर है। क्योंकि अमेरिकी मौसम विभाग ने अमेरिका के 100 साल के इतिहास का सबसे भयंकर बर्फीला तूफान आने की आशंका जताई है। मतलब अमेरिका में अभी कुदरत का कहर बाकी है। ये अमेरिका में आए बर्फीले बवंडर की तस्वीरें हैं।
समंदर के किनारे की रेत जमने लगी है, लहरें जमने लगी हैं, सड़कें सफेद हो गई हैं। लुइसियाना से लेकर जॉर्जिया तक इमरजेंसी की घोषणा कर दी गई है। सड़कें सुनसान हो गई हैं। साउथ कैरोलिना के मायटल बीच की इन तस्वीरों को अब देखिए। पूरे इलाके में जैसे बर्फ की चादर बिछी हुई है। ये तस्वीरें तस्दीक कर रही हैं कि करीब करीब आधा अमेरिका भयानक बर्फीले तूफान की चपेट में है। और यही वजह है कि 40 वर्षों के इतिहास में पहली बार भयंकर बर्फबारी के चलते वॉशिंगटन में डोनाल्ड ट्रंप के शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन इंडोर हुआ था। The office of President of the United States. The office of President of the United States. And will, to the best of my ability. And will, to the best of my दक्षिणी अमेरिकी राज्यों में बीते 48 घंटे में इतनी बर्फबारी हुई जितनी शायद अमेरिका की मौजूदा पीढ़ी ने इससे पहले नहीं देखी थी। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक के बाद कुछ और खबरें।